कॉलिंग भी हो सकता है। भाई ये लोग मेकअप कर रहे भाई एक दूसरे का, ठीक तो बस ऐसी ऐसी जिंदगी भाई जनरल की, ठीक है। और भाई मुझे तो सीट था, ठीक है। और ये जो दिख रहे हैं ना ये लोग, यहाँ पे ही मतलब टूर के अंदर ही मतलब बैठ के आ रहे भाई। किसानगंज से आ रहे हो ना? हाँ किसानगंज, इधर ही बैठे हो ना तुम? मतलब जो दूर का जो रास्ता होता है ना आने जाने का, तो वहाँ पे ही मतलब बैठ के आ रहे भाई। खाना पीना सोना पता नहीं क्या क्या है। तो बस ऐसी कटती भाई जनरल की ज़िंदगी, ठीक है। चलो पहुँचते भाई आराम आराम से, ठीक है।